हेलो माय डियर स्टूडेंट, वेलकम इन बायोलॉजी क्लास क्लास 9th, न्यू चैप्टर चैप्टर नंबर 13। दिस इज द पार्ट ऑफ साइंस बायोलॉजी। बायोलॉजी पार्ट आई एम गोइंग टू टीच चैप्टर नंबर 13 व्हिच इज इंपॉर्टेंट। दैट्स टॉपिक इज व्हाई डू वी फॉल इल। हम लोग क्यों बीमार होते हैं, कैसे बीमार होते हैं। सो फर्स्ट वन इज इट इज बेस्ड ऑन द हेल्थ ऑफ द बॉडी ऑफ द पर्टिकुलर पर्सन। Because we know that all the living organism perform all the basic function by the different organ which is present inside our body, and that perform a particular function inside our body system, and by that we get the energy inside our body and we get the nutrients and different types of the work done by the different organ inside our body. When we feel just like weak, any other symptoms or the that break the this organ system work, that's results into the disease. So we should understand why do we fall ill, because when we do that particular harassment type of work in our daily life, overloading, otherwise with exhaustion and without getting the energy, we do the different types of the work, so we get the tired. What happen? We feel pain in our hands, body system. We feel headache and different kinds of other symptoms inside our body system due to the lack of nutrient, otherwise over hard working. So behind that, health is the must and important part of the life system. Health is wealth is the one word. That is, health is wealth. Jaan hai to jaan hai. Nowadays is one disease is that is COVID-19. All the world is suffer from this type of COVID-19, also known as coronavirus. So we should healthy with different kinds of immune system responding food material in our daily diets. By that we get the different types of protein, vitamin, lipid, fat, and that strong our immune system. By that we fight against the germ inside the our body and outside of the our body. So we must maintain our the daily life by the getting the daily diets. Different types are not only one types of the food material taken by you and me daily. So we should maintain our daily diets. That's improve our immune system, that can give the health is wealth. So one word is jaan hai to jahan hai. So let us this topic very important. First one is the what is health. This health word gives us the idea of being well. Health kya karta hai, word humko show karata hai ki sabse pehle humko being well, हम अच्छे से रहें, health is well, स्वस्थ, इसको हिंदी में बोला जाता है स्वस्थ रहना चाहिए, स्वस्थ, the in the healthy mind have the healthy, in the healthy body have the healthy mind is, स्वस्थ मस्तिष्क में, स्वस्थ शरीर में, स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है, this is word, means healthy body में healthy mind होता है, अगर हमारी body healthy नहीं है, तमाम तरीके के disease हमारी body में है, तो हम क्या कर हमारे साथ क्या हो सकता है या आपके साथ क्या हो सकता है कि हम लोग कोई भी काम अच्छे से नहीं कर पाएंगे, जस्ट लाइक रीडिंग, स्टडिंग, प्लेइंग एक्सेट्रा। सो वी शुड मेंटेन आवर डेली डाइट, बाय दैट वी गेट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द न्यूट्रिएंट मटेरियल इन आवर डेली इन बाय आवर फूड मटेरियल, सो दैट इम्पैक्ट ऑन आवर हेल्थ एंड गिव अस द इम्यून स्ट्रॉन्गेस्ट, and by that we can fight against the different kinds of the disease that's present around us. So focus, what is health gives idea of the well being well. We can simply health is a state of physical, mental and social well being. Health kya hai? Ek state hai, ek avastha hai kiska? Physical, mental aur social well being ka. कि हम लोग फिजिकली कैसे हैं, शारीरिक रूप से कैसे क्षमतावान हैं, मेंटली कितने अच्छे हैं और सोशल
में क्या हमारी पोजीशन है। अगर हम लोग मैड हैं, पागल हैं, तो समाज के लोग हम लोग को क्या करते हैं, बड़ी गंदी निगाहों से देखते हैं। सो हमको मेंटली बहुत ही प्रिपेयर रहना पड़ता है किसमें, इन्वायरमेंट में। सो हेल्थ इज वेल्थ, दिस वर्ड स्टेट दैट द फिजिकल मेंटल एंड सोशल वेलबींग। अगर हम लोग फिजिकली अच्छे हैं, मेंटली अच्छे हैं, तो हमारा सोशल का व्यवहार भी कैसा होगा, बिहेवियर भी अच्छा होगा। सो वंस अगेन, हेल्थ इज बस आइडिया ऑफ वेलबींग एंड हेल्थ इज ए स्टेट ऑफ फिजिकल मेंटल एंड सोशल वेलबींग। वी शुड फिजिकली मेंटली एंड एनर्जेटिकली वेरी स्ट्रांग दैट इम्पैक्ट ऑन आवर दिस फेनोमेना ऑफ लाइफ साइकिल एंड ऑल्सो आवर दैट इफेक्ट ऑफ द पर्सनैलिटी ऑफ ए पार्टिकुलर ह्यूमन बींग इन द एनवायरमेंट। नेक्स्ट वन इज द डिजीज। वॉट इज डिजीज? डिजीज डिफरेंट काइंड्स ऑफ द डिजीज इज प्रेजेंट इन आवर एनवायरमेंट दैट एवरी टाइम रेडी फॉर ए होस्ट एंड दैट फाइंड ए होस्ट व्हेन होस्ट इज वीक दे अटैक ऑन ए पार्टिकुलर होस्ट एंड काज इम्पैक्ट ऑन द पार्टिकुलर बॉडी ऑफ दैट होस्ट। सो डिजीज वर्ड मीन्स, इट मीन्स अनकंफर्टेबल ड्यू टू ए पार्टिकुलर कॉज। अनकंफर्टेबल, असहज महसूस करते हैं हम लोग, अनकंफर्टेबल, वी आर नॉट फीलिंग वेरी वेल, वी फीलिंग वेरी बैड व्हेन वी सफर फ्रॉम द एनी टाइप ऑफ डिजीज इन आवर डेली लाइफ, इन आवर लाइफ साइकिल। सो इट मीन्स अनकंफर्टेबल ड्यू टू ए पार्टिकुलर कॉज। नेक्स्ट पुअर हेल्थ। पुअर हेल्थ डज नॉट ऑलवेज मीन्स दैट वी आर सफरिंग फ्रॉम अ पार्टिकुलर डिजीज। पुअर हेल्थ डज नॉट ऑलवेज मीन्स दैट वी आर सफरिंग फ्रॉम अ पार्टिकुलर डिजीज। अगर कोई बहुत ही पेपरी फाइटर मीन्स यू नो दुबला पतला है, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसके पास बहुत से ज़्यादा रोग हैं, इसकी कंडीशन नहीं है। नाउडेज कोरोना इज गोइंग ऑन, जैसे कुछ लोग वायरल करते हैं, अफवाह फैलाते हैं कि पार्टिकुलर पर्सन को क्या हुआ है, कोरोना हुआ है। वेन दैट पर्सन आर सफरिंग फ्रॉम जनरल स्नीज, जनरल कोल्ड एंड कफ एंड ऑल्सो फीवर। अगर कोई व्यक्ति सामान्य रोग से मीन्स उसको कोल्ड हो गया, कफ हो गया और स्नीजिंग, छींकने लगा, तो लोग कहेंगे अरे भैया ले चलो इसको चेक कराओ, कोरोना हो गया है। दैट्स नॉट मीन दैट इज ही पार्टिकुलर पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम द दिस टाइप ऑफ डिजीज। सो बी अवेयर when any person of our environment is suffering from this type of term and condition, this is not sure that particular person is suffering from a particular disease. For example, nowadays corona is a very big problem of the world. So be aware, we should fight against the different types of the virus and also diseases created by the our neighbors and also by the different kinds of the vector in the environment. हमको किसी गलत बातों में, अफवाहों में नहीं ध्यान देना चाहिए कि उसको कोरोना हुआ है, ऐसा नहीं हुआ। But we should aware every time. Our Prime Minister always said, दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी। This is term and condition which is can make a wall between the disease suffering person and without disease suffering person. So we should aware, be alert always. Next one is the, but every disease has a particular cause that affect by our physical, mental and social condition. Poor health का मतलब कोई व्यक्ति जो है किसी disease से सफर कर रहा है मतलब नहीं है, लेकिन हर एक disease के पीछे term and condition होता है जो कि अफेक्ट होता है किसके द्वारा, आवर हमारे फिजिकल, मेंटल और सोशल कंडीशन के द्वारा। हियर इज द फॉलोइंग डिफरेंट काइंड्स ऑफ डिजीज विच प्रेजेंट एंड पर्सन इन हर एंड हिज डे लाइफ साइकिल सफर फ्रॉम दिस जनरली दिस टाइप ऑफ डिजीज। दिस इज कफ, कोल्ड, लूज मोशन, हेडेक, फीवर, वोमिटिंग, इन्फ्लामेशन and abdominal pain, body pain, different kinds of the pain and
this is general disease and that can affect the life cycle of the human being. So simply this is about health and their disease. On the basis of disease type, there are two types, acute disease and chronic disease. Acute disease and chronic disease. Acute disease is occur only a short period of time and chronic disease is occurred for a long lasting time. So let us focus what is acute disease. The disease which lasts for only a short period of time called acute disease. For example, common cold and etc. Once again, acute disease, the disease which lasts for only a short period of time are called acute disease. For example, common cold etc. ऐसा disease दो थोड़ी समय के लिए हमारी body में हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं acute disease. एग्जाम्पल कॉमन कोल्ड, जैसे हम लोग को कोल्ड हो जाता है, सर्दी जुकाम आ जाता है हल्का फुल्का, तो क्या हुआ एक्यूट डिजीज. नेक्स्ट क्रोनिक डिजीज, क्रोनिक को हम लोग पैनिक भी बोलते हैं. पैनिक द डिजीज विच लास्ट फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम कॉल्ड क्रोनिक डिजीज. द डिजीज विच इज लास्ट फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम आर कॉल्ड क्रोनिक डिजीज. फॉर एग्जाम्पल ट्यूबरक्लोसिस, elephantiasis etc. Which disease is the disease which is occur in your body for long time period of time, that is called chronic disease. And for example tuberculosis, elephantiasis etc. aisa disease jo hamari body mein bahut dinon tak ya kabhi khatam na ho usko hum log bolte hain chronic disease. Here is the some basic difference between acute and chronic disease, you can see and listen. Acute and chronic. Acute disease अगर short duration, this is called short duration disease and this called long lasting disease. ये disease acute थोड़े समय के लिए होता है और chronic disease क्या है, काफी दिनों तक हमारे या किसी भी organism के अंदर हो सकता है. This by acute patient recovers completely after the cure. इस एक्यूट डिजीज में अगर पेशेंट की दवा चल रही है, मेडिसिन हो रहा है, क्योरिंग हो रही है, तो थोड़ी से समय में कंप्लीटली उसके शरीर से वो पार्टिकुलर डिजीज खत्म हो सकता है. एंड इन दिस क्रोनिक पेशेंट डज नॉट रिकवर कंप्लीटली. इस क्रोनिक डिजीज में जिस भी पेशेंट को कोई भी डिजीज हो जाएगी, जैसे आजकल ट्यूबरक्लोसिस के साथ साथ डायबिटीज क्या है, क्रोनिक डिजीज है जिस भी इंसान के अंदर हो जाता है, तो 99% चांस उस पार्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर से दिस डायबिटीज हटता ही नहीं है. तो किस श्रेणी में आ सकता है वो, क्रोनिक डिजीज में. पेशेंट डज नॉट रिकवर कंप्लीटली, कंप्लीटली उस पार्टिकुलर डिजीज से रिकवरी नहीं होगा. नेक्स्ट इन द एक्यूट नो लॉस ऑफ वेट एंड फीलिंग टायर्डनेस आफ्टर वर्ड. इस एक्यूट डिजीज में बहुत ही कम चांस है बॉडी वेट का कम होना और इसमें टायर्डनेस थकान जल्दी नहीं लगती है, काफी ज्यादा प्रॉब्लम होगा तब जाकर के टायर्डनेस होगी बहुत देर के बाद, इसमें कोई बॉडी लॉस नहीं होता. बट इन द क्रोनिक लॉस ऑफ बॉडी वेट एंड फीलिंग ऑफ टायर्डनेस. क्रोनिक डिजीज में बॉडी वेट तो घटता ही घटता है और उसके साथ साथ क्या होता है, हम बहुत ही ज्यादा थकान या टाइटनेस वीकनेस फील करते हैं. देन दिस इज शॉर्ट लॉस ऑफ वर्क एंड एफिशिएंसी. इन द एक्यूट में इट इज शॉर्ट ड्यूरेशन लॉस ऑफ वर्क एंड एफिशिएंसी, इसमें बहुत ही थोड़े समय के लिए वर्क और हम एफिशिएंसी मजबूती को गंवाते हैं. बट इन दिस क्रोनिक प्रोलॉन्ग लॉस ऑफ वर्क एंड एफिशिएंसी, इसमें काफी दिनों तक हमारे क्षमता पावर में कमियां आ सकती हैं. सो दिस इज ऑल अबाउट डिजीज
acute disease and chronic disease and their differences.